सूर्यासिन थर्टी सिक्स में वाक़ी अनफिकु मीमा रज़मल् कौल लदीन कफ़रुल्लीन आमनु अनुतमू मल्ल याशा अतम इन तुम अल्लाफ़ी जलामुबीन और जब उनके लिए कहा जाता है खर्च करो उसमें से अल्लाह ने जो तुमको रिज दिया है जो लोग कफुर करते हैं कहते हैं उन लोगों के लिए जो ईमान लाए क्या हम इसको खिलाएं जिसको अल्लाह अगर चाहता तो वही खिला देता नहीं है वो सिर्फ सिवाय ये कि वो वाज घुमराहि में अच्छा अब आप ये देखिए कि ये वो लोग हैं जो अभी हम पीछे पढ़ाए जो स्कॉलर्स और रोबान इनसे जब यह कहा जाए कि तुम खर्च करो अल्लाह की राह में जो रिश्क अल्लाह ने तुमको दिया क्योंकि अल्लाह ही देने वाला है अल्लाह ही रिश्क देता है सबको तो इनसे जब कहा जाता है तुम खर्च करो अल्लाह की राह में तो ये कहते हैं काफिर लोग यानी जो अल्लाह की आयत का कफुर करते हैं कि हम खर्च करें और कहते हैं ईमान वालों से अगर अल्लाह चाहता तो इनको जैसा जिससे कितना वो डास्टिक्स लोगों में आ, प्रॉब्लम्स में होते हैं भूखे मर रहे हैं उनसे जा क्या इनको खिलाओ उनको खर्च करो उन पर तो कहते हैं अल्लाह अगर अल्ला चाहता है तो उनको खुद खिला देता मतलब अल्लाह ताला चाहता तो इनको ज़रूर खिला देता मैंने पहले ही कहा कि अल्लाह ताला ने सिस्टम तो एक बनाया हुआ है लेकिन वो आ, आपके ज़रिए चाह रहा है कि पैसे को डिस्ट्रीब्यूट किया जाए पैसा शुड बी डिस्ट्रीब्यूट बाय यू थ्रू यू लेकिन इन्होंने क्या कहा है? जो कफुर करते हैं ईमान वालों से कहते हैं हम उनको खिलाएं जिनको अल्लाह चाहते है, तो अल्लाह खिला देता तो अल्ला, अल्लाह अल्लाह ही खिला दे तो ये आप सोचिए ये वो समझ रहे हैं कि ये हमारे पास जो माल ही अल्लाह ने हमको नहीं दिया है ये हमारी कोई खास बात है इतना गुरूर पैसे के अंदर आदमी ये समझता है कि ये मेरी एबिलिटी है मेरे मैंने कोई ऐसा कर लिया है कि अगर अल्लाह चाहता है भूखों को अल्लाह खिला देता मैं क्यों खिलाऊं तो ये किससे कहते हैं ईमान वालों को अब ईमान वाले तो जानता है कि अल्लाह खिलाता है अल्लाह रिश्त देता है उसको ये शर्मिंदा करना है कि भाई तुम्हारे अल्ला खिलाए अल्लाह तो ये ग देखें आप और आगे इसी से कनेक्टेड में देखें आले इमरान में एक वन एटी वन मेंदीन कलू इन फ़कीर व नग्निया अब हक व नकूल आदाबल हरीक तहक़ीक अल्लाह ने उन लोगों की कहावत सुन ली जो कहते हैं कि बेशक अल्लाह फ़कीर है और हम गनी हैं हम अमीर हैं अन करीब हम लिख लेते हैं जो इन्होंने कहा और उनका बगैर हक के नबियों का कत्ल करना और हम कहेंगे जलने का अजाब का मजा चक्ो इतने पैसा का घुमंड है कि एक तो कहना है कि भाई इनको अगर अल्लाह चाहता तो खुद खिलाए हम इनको क्यों खिलाए अल्लाह चाहता है उनको खिलाए दूसरा आगे एक और आयत में लिखा हुआ है कहते हैं हम अमीर हैं गनी हैं, अल्लाह फकीर है भला बताइए आप जी आपने जिंदगी में सुना आपको ना किस तरह की बातें आप यकीन करें ऐसे लोग हैं जो अल्लाह को नहीं मानते वो यही कहते हैं वो बाकायदा ही समझते हैं ये सब जो मेरे मेरी अपनी अकल को ये समझते हैं ये हमारा माइंड है जिसने किया है इट है अल्लाह थोड़ी देर आई रिस्व है मुझे। मैं खुद कर रहा हूं तो वो कहता है भाई अल्लाह तो फकीर है ये कैसा अल्लाह तला देख रहा है दुनिया में इतना तो भूख से लोग मारे खिला दे हो? क्यों नहीं खिला देता तो अल्लाह को फकीर कह रहे अपना गनी समझ रहे हैं बेशक अल्लाह फकीर हम गनी अमीर हैं अन करीब हम लिख लेते हैं जो इन्होंने कहा और उनका बगैर हक के नबियों कतल कहा इन्होंने नबियों को भी कतल किया अल्लाह ने इनको रिकॉर्ड लिखा हुआ है ये वो लोग हैं जो अंबिया का कतल करते आ रहे हैं नफसियाती तौर पर उनकी साइकोलॉजी जो उन्होंने मैसेज दिया उसके खिलाफ इन्होंने प्रोपेगेंडा किया हुआ है अईसी सलाम के बारे में उनको अल्लाह का बेटा कहा हुआ है मूसा सलाम के बारे हर पैगम्बर नबी की नफस्यात से पर्सनैलिटी की एसासीनेशन की हुई इन लोगों ने हर पैगम्बर की बात करूँ मैं जो अल्लाह ने कुरान मजीद में मूसा सलाम के बारे में बताया उसके अलावा बता रहे हैं इब्राहीसम के बारे में कुरान में बताया उसके अलावा बताएं आप नूल इस्लाम के बारे में अल्लाह ने बताया कुरान में उसके बारे में उसके अलावा आप बताएं हर पैगम्बर दाऊद मोहम्मद हर पैगम्बर मोहम्मद इंक्लूडिंग कि जो कुछ अल्लाह आयात में बयान कर रहा है उनके बारे में आप कुछ और ही बता रहे हैं तो ये अंबियाओं का कतल है कि वो अल्लाह क्या बता रहे आप कुछ और बता रहे हैं तो ये बताने का मकसद यह कि यह अम्बियाओं कतल भी करते आ रहे हैं और इन्होंने अपने को अमीर समझावाए और अल्लाह ताल को फ़कीर और जब अल्लाह तह कि भाई खिलाओ इनको गरीबों को तो कह रहे हैं हम अल्लाह चाहते तो इनको खुद खिला ले तो ये आप देखिए इससे अभी आगे चल के पूरी जंग के सामने आ जाएगी आपके ये सिचुएशन मैं इसलिए डेवलप कर रहा हूँ कि ये कुरान मजीद में लिखा हुआ है ये ऐसे लोग हैं